हेलो एंड वेलकम टू repairmobiles.com। अभी मेरे पास जो मोबाइल आया है ये सैमसंग M31s है। इसमें देख सकते हैं मैं बैक पैनल का ओपन कर दिया हूँ और एक बार हम चार्जर कनेक्ट करके देखेंगे कि कितना एम्पेयर ले रहा है। 8 मिनट हम कनेक्ट किए हैं। अभी 0 एम्पेयर दिखा रहा है, 5 वोल्ट 0 एम्पेयर दिखा रहा है। अभी मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, देखिए आप देख सकते हैं अभी कितना दिखा रहा है। अभी 0 एम्पेयर दिखा रहा है, अब देख सकते हैं। लेकिन इसको अगर मैं प्रेस कर रहा हूँ, देख सकते हैं अभी नहीं हुआ, 1 मिनट। देखिए जैसे ही मैं कनेक्टर को प्रेस किया हूँ तो इसमें एम्पियर अब देख सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, 0.4 तक गया है और इधर लोगो भी आ गया है। कहता हूँ चार्जिंग लोगो भी आ गया है। तो ये एक कॉमन फॉल्ट है, अभी छोड़ दिया तो 0 एम्पियर हो गया। फिर कॉमन प्रॉब्लम है जितने भी सैमसंग का मोबाइल है जिसमें ये 78 पिन वाला जो कनेक्टर लगा हुआ रहता है, इसमें सारे में ऐसा प्रॉब्लम आता है। देख सकते हैं सारे में ऐसे प्रॉब्लम आता है। ये जो बड़ा कनेक्टर लगा हुआ है 78 पिन वाला कनेक्टर, तो इस कनेक्टर को हम अगर चेंज कर देंगे तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बिना चेंज करके भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं एक जम्पर से, लेकिन इसको हम चेंज करके प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे क्योंकि हमको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। चलिए इस कनेक्टर को एक बार कैसे चेंज करेंगे, इजी मेथड में हो जानेंगे। बहुत सिंपल होता है कनेक्टर चेंज करना। देखिए इसमें पीछे में आप देख सकते हैं सीपीयू रहता है इधर। अगर ज़्यादा हीट देने से भी सीपीयू ड्राई शोल्डर हो जाएगा, तो फिर रिस्टार्ट करेगा या फिर डेड भी हो सकता है, फिर से सीपीयू को रिबल करना पड़ेगा। इसलिए जब भी आप कनेक्टर को चेंज करेंगे टेम्परेचर थोड़ा ऐसे रखिए जिससे आपका काम इजीली हो जाए और कोई दिक्कत ना आए। तो पहले हमको कनेक्टर के ऊपर में फ्लक्स लगाइए थोड़ा अच्छा क्वालिटी का। मैं जो फ्लक्स यूज कर रहा हूँ ये UV 559 फ्लक्स है जो कि मैकेनिक कंपनी के है। उसके बाद आपको हीट रखना है 370 के आसपास रखना है। देखिए हीट सबके लिए अलग अलग रहता है क्योंकि हीट कैलिब्रेशन बीच बीच में सब नहीं करते हैं। आपको हीट को कैलिब्रेशन करना पड़ेगा और जो आपका एनवायरनमेंट का टेम्परेचर हमेशा अलग रहता है। जैसे कि अभी विंटर सीजन चल रहा है तो उसके लिए थोड़ा अलग रहेगा, समर सीजन के लिए थोड़ा अलग रहेगा। अगर आप फैन लगा के काम करें तो भी आपका हीट का टेम्परेचर थोड़ा अलग रहेगा। अभी मैं फैन यूज़ नहीं कर रहा हूँ और मैं टेम्परेचर रखा हूँ अभी 370। और मैं जो असेंबली मशीन यूज़ कर रहा हूँ ये क्विक 861DW है और एयर फ्लो रखा हूँ 40। अभी कनेक्टर को हम निकालेंगे। आपको कुछ नहीं करना है, कनेक्टर को चारों तरफ ऐसे आहिस्ता आहिस्ता हीट देना है। देखिए मैं अभी उठा रहा हूँ, देखिए कितना आराम से कनेक्टर निकल गया। ये स्टेप 1 हो गया, कनेक्टर को कैसे निकालते हैं बता दिया हूँ। अभी स्टेप 2 में ये जो बॉन्डिंग पैड है इस पैड को आपको क्लीन करना है। पैड को आप डीसोल्डरिंग विक से क्लीन कीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि जो शोल्डर अभी यूज हुआ है वो ऑनलेडेड शोल्डर है।
इसका टेम्परेचर जो मेल्टिंग टेम्परेचर रहता है वो 220 के अराउंड रहता है, 220 डिग्री सेल्सियस रहता है। तो उसको हमको निकाल के हम 183 पीपीडी इसमें लगाएंगे। तो चलिए डिसोल्डरिंग विक से पहले जो पैड को पूरा कंप्लीटली साफ कर देते हैं और थोड़ा फ्लक्स लगाते हैं। और जो आयरन बिट में यूज कर रहा हूँ वो नाइफ टाइप का आयरन बिट यूज कीजिए, ये नाइफ एज बोलते हैं उसको, उसी से आप कीजिए तो अच्छा रहेगा। तो चलिए बर्निंग पैड को क्लीन कर देते हैं। क्लीनर से उसको क्लीन कर देते हैं। देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर आपको बता रहा हूँ ताकि आप जो पहले बार कनेक्टर चेंज कर रहे हैं उनका अनसक्सेसफुल होता है वो ना हो। उसके बाद आपको पीपीडी लेना है। पीपीडी जो 183 डिग्री सेल्सियस वाला थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा लेके उसके ऊपर अप्लाई करना है। वो भी कैसे करते हैं दिखाता हूँ। देखिए ओके, और उसके साथ थोड़ा फ्लक्स भी अप्लाई करना है। ओके, अभी जो आयरन बिट आप यूज करेंगे वो पॉइंटेड आयरन बिट यूज करेंगे, नाइफ वाला आयरन बिट नहीं यूज करना है, पॉइंटेड वाला यूज करना है। देखिए ऐसे सर्कुलरली सर्कल सर्कल करके उसके ऊपर में जो बॉन्डिंग पैड है उसके ऊपर में लगाना है। और थोड़ा फ्लक्स लगाना है इधर कॉर्नर में ताकि जो आपस में जॉइंट हो गया है और जहाँ पे नहीं हुआ है उधर हो जाए। एक एक ऐसे टच करने से थोड़ा देखिए जो बॉन्डिंग पैड में जो पीपीडी है लग जा रहा है, उसका हाइट थोड़ा ऑफ हो जा रहा है। और सबका हाइट सेम रहना चाहिए ताकि जब हम कनेक्टर लगाएंगे वो प्रॉपरली शोल्डर हो जाए। ओके, ऊपर ऊपर में खाली चलाना है।
देखिए जो साइड में बड़ा वाला पैड है 4 ठो और इधर भी 4 ठो बड़ा वाला पैड है, उसमें ज़्यादा आपको पिपड़ी नहीं लगाना है। इसका हाइट अगर ज़्यादा हो जाएगा तो सही से कनेक्टर नहीं लग पाता है। तो इसको जितना कम रखेंगे उसका हाइट उतना अच्छा है। इधर थोड़ा ज़्यादा हो गया, उसको हम निकाल देंगे। अभी और एक बार क्लीन कर देते हैं और क्लीन करने के बाद देखते हैं कि सबका हाइट बराबर है या नहीं। देखिए सबका हाइट बराबर है और अभी ये रेडी है कनेक्टर लगाने के लिए। तो ये प्रोसीजर आप ज़रूर फॉलो कीजिए, तो आपका कनेक्टर एक टाइम में सोल्डर हो जाएगा। अगर एक दो पिन भी सोल्डर नहीं हुआ तो उसको बाद में आप कर सकते हैं, लेकिन हम ट्राई करेंगे कि वन टाइम में जिससे सोल्डर हो जाए। अभी आपको कनेक्टर लेना है, एक नया कनेक्टर, और इसको सोल्डर कर देना है। ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा हल्का, और प्रॉपरली अलाइनमेंट करेंगे। और अभी हीट अप्लाई करेंगे। हीट थोड़ा कम रख सकते हैं, 360 के अराउंड, और एयर फ्लो को 40 में सेट करेंगे। इसे चारों तरफ हीट देना है। और बीच में भी ऐसे हल्का हल्का पुश करना है ताकि प्रॉपरली अलाइनमेंट हो जाए। ओके, दी जॉब इज डन। अभी ठंडा करके चेक करेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम था चार्जिंग का, अभी चार्जिंग हो रहा है नहीं। तो चलिए अभी चेक कर लेते हैं चार्जिंग हो रहा है कि नहीं। ओके, देखिए अभी जो एम्पेयर ले रहा है 0.45 ऐसे बढ़ रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और इसमें चार्जिंग का साइन भी आ गया है, आप देख सकते हैं चार्जिंग का साइन भी आ गया है। तो पर्टिकुलरली जो लॉन्ग कनेक्टर रहता है सैमसंग में, इसे चार्जिंग का प्रॉब्लम आता है। अगर चार्जर थोड़ा सा डैमेज हो जाता है तो, चार्जर बोला हूँ, कनेक्टर अगर थोड़ा सा डैमेज हो जाता है तो आपका चार्जिंग सही से नहीं होता है। देखिए 0% अभी शो कर रहा है, यानी कि चार्जिंग हो रहा है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक्स अ लॉट।